अब आपके क्षेत्र में कृष्णा एंटरप्राइजेस पूरे पहलवान पकवान गांव गोंडा यानी कृष्णा डीजे के यहाँ इलेक्ट्रॉनिक की भारी दुकान खुल गई है। आप लोग यहाँ फ्रिज, कूलर, पंखा, वॉशिंग मशीन सारा सामान ले सकते हैं। और ये सीलिंग फैन है 3 साल वारंटी में। होम सर्विस है। अगर फैन में कोई दिक्कत होती है फ़ोन करिए, मिस्त्री घर पर आएगा, फैन बना देगा। बेस्ट क्वालिटी में, कम से कम दाम में, हमेशा बेहतरीन ऑफर के साथ।